नागपुर से हैं। देखिए फीवर है, आजकल फीवर हो जा रहा है, खांसी भी है, घरघराहट है। डायग्नोसिस करने पे जो हम अल्लाह से टाए हैं, घरघराहट ज़्यादा है। उसके लिए आप इस दवा को लीजिएगा, इसको 1-1 चम्मच 3 टाइम पीजिएगा। जब ठीक हो जाए तो इसको फिर रख दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये गोली है, ये गोली सुबह शाम खा लीजिएगा। इसको 20 बूंद आपको 3 टाइम लेना है। और ये मौसम जो बदल रहे हैं, इसी के चलते आजकल बुखार जुखाम और ये सब हो रहा है। ये कोई बात नहीं है। जो दर्द है, जो आप बता रहे हैं दर्द है, दूध में थोड़ा हल्दी डाल के पीजिए उबाल के। नहीं तो अगर हल्दी अच्छा नहीं लगता है तो गुनगुने दूध में मैंने सुसुम जो हल्का गर्म दूध में क्या कीजिए, शहद मिला लीजिए 1 चम्मच और उसको पीजिए। वो सब सही हो जाएगा और सब ठीक हो जाएगा।